हेलो दोस्तों, विंटर्स आ चुके हैं। आई एम श्योर आपका भी दिल याहू करने का मन कर रहा होगा, लेकिन विंटर का मौसम है, सर्दी बढ़ेगी और हमारे ब्लैंकेट्स निकल आएंगे। अब मौसम बदलेगा तो ये प्रॉब्लम्स तो होंगे ही। और अगर आप सर्दी खांसी बड़े बड़े डॉक्टर्स के बिल से बचना चाहते हैं तो मेरे पास है एक अच्छा स्कीम आप सभी के लिए। जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। तो अगर आप भी ये स्कीम जानना चाहते हैं तो थोड़ा स्मार्ट बनिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा क्योंकि कल मिलेगा आप लोगों को विंटर स्पेशल वीडियो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो।